السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا يا رسول الله ومن يأبى؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري. اسلامی بھائیو، دوستو، میری ماں اور بہنوں، سال ہجری کا یہ آغاز ہے، محرم کی آج 2 تاریخ ہے. جب جب نئے اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے اور محرم کا یہ محترم مہینہ آتا ہے، تب تب ہمارے ذہن میں کم از کم 4 باتیں گردش کرتی ہیں جن پر ہم آپ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں. پہلی بات، نئے سال کی آمد اور اپنے نفس کا حساب و کتاب، یہ بات ذہن میں آتی ہے. دوسری بات، سنِ ہجری کا آغاز اور ہجرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے والا سبق. تیسری بات ہے، ماہ محرم کا مقام اور یوم عاشورہ کی فضیلت. چوتھی بات، شہادت حسین رضی اللہ عنہ اور بدعات مروجہ. پہلی ٹاپک گفتگو کا پہلا حصہ، نیا سال اور نفس کا محاسبہ. شروع میں قرآن پاک کی جو آیت میں نے پڑھی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو باطل نہ کرو. اور بخاری شریف کی حدیث میں آپ نے فرمایا میری پوری امت جنت میں جائے گی سوائے اس کے جو انکار کرے. صحابہ نے پوچھا انکار کون کرے گا؟ آپ نے فرمایا جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، اور جو میری معصیت سے کام لے گا، میری نافرمانی کرے گا، سمجھو اس نے انکار کر. تو نیا سال اور اپنے نفس کا حساب، اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو، اور ہر نفس کو چاہیے کہ وہ اپنا محاسبہ کرے، غور فکر کرے، سوچے، دیکھ بھال لے کہ اس نے کل کے لیے، ان قیامت کے دن کے لیے کیا کچھ اکٹھا کیا. واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ تبارک و تعالی تمہارے اعمال کے بارے میں خبر رکھنے والا. سال ختم ہوتے ہی، نیا سال شروع ہوتے ہی، ایک کامیاب تاجر، ایک ہوشیار کاروباری اپنے تجارت کا، اپنے کاروبار کا حساب کرتا ہے. بالکل ایسی ہی ہماری زندگی بھی ایک تجارت ہے، ہمیں اس کا حساب کرنا ہے کہ ہم نے جو وقت گزارا اس میں کہاں ہم نے نفع حاصل کیا، کہاں کہاں اپنا نقصان کر ڈالا ہم نے. صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو مالک اشعری بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل الناس یغدو فبایع نفسہ فمعتقها او موبقها. لوگ صبح صبح کام پر نکلتے ہیں، اپنے نفس کا سودا کرتے ہیں، کوئی تو اپنے نفس کو آزاد کرنے والا ہے اور کوئی اسے ہلاک کرنے والا ہے. غور کریں، آپ کی زندگی کا ایک اور سال گھٹ گیا، آپ اپنی موت سے اور قریب آ گئے. دیکھیں زندگی کی اسی درب، اسی گزارے میں اور تجارت میں بیتے ہوئے سال میں آپ نے اپنی آخرت کے لیے کتنا نفع کمایا، کتنا نقصان کیا. آخرت ہی نہیں، دنیا میں بحیثیت مسلمان باعزت زندگی جینے کے لیے پچھلے دنوں آپ نے کیا کیا کیا. آپ کو اپنی کامیابی کے لیے کیا کرنا چاہیے تھا جو آپ نہیں کر سکے، اس کا حساب کریں. اس لیے اس نئے سال پہ عزم کریں، پھر سے ہمت جٹائیں،
नए हौसले के साथ, नए अज़्म के साथ एक कामयाब मुसलमान बनकर सारी दुनिया को अपने आप को फायदा पहुंचाने वाला बनकर जिंदगी गुजारने का अहद कर। दुनिया तो बर्बाद दिखाई दे रही है हमारी, आखिरत में कामयाबी आपके हाथों से जाती न रहे मेरे भाई, इसलिए होशियार हो जाओ, वरना हाल यही होगा कि न इल्लल्लज़ी है न उल्लल्लज़ी, न इधर के रहे न उधर के रहे, न खुदा ही मिला न विसाल सब। इसलिए अपना हिसाब कर लो और फफिर्रू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दौड़ लगा दो, छोड़ो ये सब पिछली बदमाशियां। याद रखिए कुल नफ्स ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। वो इन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, और क़ियामत के दिन तुम्हें तुम्हारी मेहनत का बदला दिया जाएगा। फमन ज़ुहज़िया अन्नार, जो जहन्नम से दूर कर दिया गया, बचा लिया गया, वो उदख़िलल जन्नत, और जिसे जन्नत का दाखिले मिल गया, फ़क़द फ़ाज़, वो कामयाब हो गया। वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और ये दुनिया की जिंदगी धोखे के अलावा कुछ नहीं। अब आइए मैं अपनी गुफ्तगू के दूसरे हिस्से पर आता हूं, इस पर हमें थोड़ा ज्यादा तवज्जो देना। सने हिजरी का आगाज और हिजरत का सबक। इस्लामी साल का आगाज मुहर्रमुल हराम से होता है, इसमें सने हिजरी का इस्तेमाल किया जाता है, अंग्रेजी में सने ईसवी, अरबी में सने हिजरी। दरअसल इस्लामी साल में सने हिजरी का इस्तेमाल ये हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की तजवीज थी। हिजरी हिजरत को याद करने के लिए आपने इस्तेमाल किया, ताकि जब हिजरत की बात आएगी तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी की याद मुसलमानों के दरमियान आ जाएगी। हिजरत से पहले की हिजरत के बाद थी मुसलमान के जहन में, हिजरत से मक्का और मदीना दोनों याद आ जाए। हिजरत के जो वाकया पेश आया, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और मुसलमानों ने अपना घर बार छोड़ करके जो मदीना गए, ये जो वाकया पेश आया हिजरत का, इसने पूरी तारीख को पलट कर रख दिया। वो मुसलमान जो मक्का से इंतहाई मजलूमियत कसम कुर्सी के आलम में निकाले गए थे, हिजरत के इस वाकये के बाद अल्लाह के फजल से उन्होंने मदीना पहुंचने के बाद एक इस्लामी सल्तनत की बुनियाद डाली, फिर वहां से इस्लाम दुनिया के चप्पे चप्पे में फैल गया। हिजरत से पहले मक्का की गलियों में घसीटे जाने वाले, आग के अंगारों पर लिटाए जाने वाले, खाने और पीने, शादी ब्याह का 3 साल तक बायकॉट सहने वाले, दरख्त के पत्ते चबाकर गुजरान करने वाले, भूखो प्यास से अपने बच्चों को तड़पता हुआ देखने वाले, अहले मक्का की मार सहने वाले, गालियां खाने वाले मुसलमान, और हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते में दुश्मनों के कांटों का सबका करने वाले, अपने जिस्म पर कूड़ा करकट सहने वाले, हालत सजदा में ऊंट की ओझड़ी और गंदगी से दबा दिए जाने वाले, चादर से गला घूटे जाने वाले, अहले मक्का की गालियां सुनने वाले, ताइफ की गलियों में खून में लथपथ होने वाले हमारे रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मक्का में अपना सब कुछ छोड़कर सिर्फ अपना ईमान बचा करके जब मदीना पहुंचे, तो अल्लाह तबारक तआला ने उनको वो कुव्वत अता की कि उन्होंने बड़ी से बड़ी ताकतवर हुकूमतों को अपने कदमों पे झुकाया। कैसर किसरा जो उस वक्त सुपर पावर माने जाते थे, उनके तख्तो ताज को छीना और एक जमाने तक इस्लाम का परचम पूरी दुनिया में लहराया, दुनिया के हर फन में न सिर्फ तरक्की की बल्कि उस फन के उस्ताद बन करके रहे। और ये सब कुछ तब मुमकिन हुआ जब उन्होंने अल्लाह की खातिर, अल्लाह के दीन की खातिर सब कुछ छोड़ करके मदीना की तरफ हिजरत किया। बात क्या थी कि इतना रूमा से नहीं से डरे चंद बेतरबियत ऊंटों के चराने वाले, जिनको काफूर पे होता था नमक का धोखा, हो गए खाक को अक्सीर बनाने वाले, पेशवाई को निकल आई खुदाई सारी, घर से निकले जो मोहम्मद के घर आने वाले सवाल। और इकबाल ने
कौम के नौजवानों को जगाते हुए उनकी उसी तरक्की की बात याद दिलाई थी जो हिजरत के बाद मुसलमानों ने हासिल की कि कभी ए नौजवान मुस्लिम तदब्बर भी किया तूने, वो क्या गर्दू था तू जिसका है, एक टूटा हुआ तारा तुझे उस कौम ने पाला है आगोश में मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पांव में ताजे सरे तमद्दुन आफरी खल्लाक आईने जहांदारी वो सहराए अरब यानी शुतुरबानों का समा अल फक्र फखरी का रहा शान इमारत में बाब और रंग रंग खालो खत चे हाजत रुए जेबारा गदाई में भी वो अल्लाह वाले थे गयूर इतने कि मुनइम को गदा के डर से बख्शिश करना था यारा। गरज में क्या कहूं तुमसे कि वो सहरा नशी क्या थे जहांगीर हो जहांदार अल्लाह में इकबाल का एक शेर करके पढ़ता हूँ हो जाता है गरज में क्या कहूं तुमसे कि वो सहरा नशी क्या थे जहांगीर हो जहांदार हो जहांवान हो जहांआरा अगर चाहूं तो नक्शा खींच कर अल्फाज में रख दू मगर तेरे तखय्युर से फजू तरह वो नजारा तुझे आपास है अपने कोई निस्बत हो नहीं सकती कि तू गुफ्तार वो किरदार तू साबित वो सैयारा गवा दी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी शरैया से जमीन का आसमान ने हमको दे मारा हुकूमत का तो क्या रोना कि वो एक आरजी शय थी नहीं दुनिया के आगे मुसल्लम से कोई चारा वो बुलाया है मगर वो इल्म के मोती किताबें अपने आबा की जो देखे उनको यूरोप में तो दिल होता है सी बारा मुसलमान को बुलाया अच्छा जी ये हिजरत की बात चल रही ना कि हिजरत के बाद मुसलमानों ने इज्जत हासिल सबसे पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से मुसलमानों ने मलिक नजाशी के पास हबशा की तरफ हिजरत की वो इंसाफर बादशाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से कहा कि हबश चले मगर वहां भी कुरैश मुसलमानों को तंग करने के लिए पहुंचे और बादशाह से शिकायत करके मुसलमानों को भी वहां से बेदखल करना चाह मगर नजाशी ने तहकीक हाल के बाद मुसलमानों के हक में फैसला किया उसके बाद मदीना से हज के लिए आए हुए कुछ अंसार ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर मक्का में हज के मौसम में इस्लाम कबूल किया और मुसलमानों को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह देने और उनकी हिफाजत की बात की तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से मुसलमान चुपके चुपके धीरे धीरे मदीना की तरफ अपना सब कुछ छोड़ करके निकल भागने लगे फिर अल्लाह के हुक्म से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर की मईयत में मदीना की तरफ हिजरत की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद मुसलमान बाकायदा तौर पर मक्का छोड़ने लगे उन्हीं मुहाजरीन में अबू सलमा और उम्मे सलमा की हिजरत है जिनका दर्दनाक वाकया आप जानते हैं उम्र फारूक की हिजरत है जिनकी बेबाकी आप जानते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से पहले दारुन नदवा की बात सुनी जो कुरैश ने देखा कि मुसलमान कसीर तादाद में मक्का छोड़कर मदीना जा चुके हैं और उन्हें औस व खजरज जैसे जंगी सलाहियत रखने वाले के यहाँ इत्मीनान की एक जगह नसीब हो चुकी है तो कुरैश घबरा गए और इस बात को अपने लिए बहुत बड़ा खतरा समझा फिर उन्होंने इस खतरे का कामयाब इलाज भी सोचना शुरू किया वो जानते थे कि इस खतरे की असल बुनियाद दावत इस्लाम के अलमबरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे मुशरिकीन ने इस मकसद के लिए सलाम।
अगर मैंने अब 300 रुपए लिया था मुशरिकीन ने इस मकसद के लिए मक्का की पार्लियामेंट दार नदवा में तारीख का सबसे खतरनाक इज्तिमा मुतअक्किद किया, जिसमें कुरैश के तमाम कबाइल के नुमाइंदों ने शिरकत की। इस मीटिंग का मौजू ये था कि ऐसा कतई प्लान तैयार किया जाए जिसके मुताबिक इस्लामी दावत के आलमबरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किस्सा जल्द से जल्द पाक कर दिया जाए और इस दावत की रोशनी को मुकम्मल तौर पर मिटा दिया जाए। इस मीटिंग में इबलीस भी बड़े शेख की सूरत में मौजूद था। पहली तजवीज अबुल असवद ने पेश की कि हम इस शख्स को अपने दरमियान से निकाल दें, शहर से जला वतन कर दें, फिर हमें इससे कोई वास्ता नहीं कि वो कहाँ जाता और कहाँ रहता है, बस हमारा मामला ठीक हो जाए। मगर इबलीस यानी शेख नजदी ने कहा, नहीं खुदा की कसम ये राय मुनासिब नहीं है, तुम देखते नहीं कि उसकी बात कितनी उम्दा, बोल कितने मीठे हैं, यहां से निकलेगा तो दूसरों को अपना गर्विदा बनाकर तुम्हारे ऊपर पलटवार कर सकता है। दूसरी तजवीज अबुल बख्तरी ने पेश की कि उसे लोहे की बेड़ियों में जकड़कर कैद कर दो और बाहर से दरवाजा बंद करो, फिर उसकी मौत का इंतजार करो। इबलीस ने कहा, नहीं अल्लाह की कसम ये राय सही नहीं है, जब उसकी खबर दूसरे साथियों तक पहुंचेगी तो वो तुम पर दावा थावा बोलकर उसे तुमसे छुड़ा ले जाएंगे, फिर उसकी मदद से अपनी तादाद बढ़ा करके तुम्हें शिकस्त दे देंगे। ये दोनों तजावीज जब रद्द हो गई तो तीसरी मुजरमाना तजवीज पेश हुई, जिससे तमाम मेंबरान ने इत्तेफाक किया। इस तजवीज का पेश करने वाला मक्के का सबसे बड़ा मुजरिम अबू जहल था। उसने कहा, हम हर कबीले से एक मजबूत साहब नसब और बाका जवान मुंतखब कर लें, फिर हर एक को एक एक तेज तलवार दे दें, फिर सब के सब एक बारगी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर टूट पड़े और तलवार से कत्ल करके उसका खात्मा कर दें, जैसे एक ही आदमी तलवार मारी उस अंदाज से उनको मारे। उसका फायदा यह होगा कि उसका खून सारे कबाइल में बिखर जाएगा, फिर बनु अब्द मनाफ किस किस से खून का बदला लेंगे, सबसे तो लड़ नहीं पाएंगे, आखिर खून बहा यानी दियत पर राजी हो जाएंगे जो हम अदा कर देंगे। ये पूरी बात सीरत इब्ने हिशाम के हवाले से मौलाना सैफुर रहमान साहब ने अर-रिख़ुल मख्तूम में नकल की। इबलीस ने इस राय को खूब सराहा। उसके बाद पार्लियामेंट मक्का ने इस मुजरमाना करारदाद पर इत्तेफाक कर लिया कि आज की रात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए। जब कत्ल की मुजरमाना करारदाद तय हो गई तो हजरत जिब्राइल अपने रब की वही लेकर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपको कुरैश की साजिश से आगाह करते हुए बतलाया कि अल्लाह ताला ने आपको हिजरत की इजाजत दे दी और हिजरत के वक्त का तायिन भी कर दिया। आप ये रात अपने बिस्तर पर नहीं गुजारेंगे जिस पर अब तक गुजार रहे थे। ये सिर्फ इब्ने हिशाम का हवाला। फिर जैसे आपकी प्लानिंग थी उसके मुताबिक आप हिजरत की तैयारी करते। इस इत्तला के बाद ठीक दोपहर के वक्त आप अबू बकर सिद्दीक के घर तशरीफ ले गए ताकि उनके साथ हिजरत के सारे प्रोग्राम तय करें। ये ऐसा वक्त था दोपहर के जिसमें अमूमन आप तशरीफ नहीं लाया करते थे अबू बकर के यहाँ। आपने खबर दी कि मुझे रवानगी की इजाजत मिल चुकी है। अबू बकर ने कहा, आपके साथ अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हूँ। तो फरमाया, हाँ मेरे साथ तुम चलोगे। ये सही बुखारी की रवायत। इसके बाद प्रोग्राम तय हुआ, तय करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वापस आ गए और रात के आने का इंतजार करने लगे। निकलना कब है? जब तलवारों से आपका घर घेर लिया जाएगा, उस वक्त अल्लाह तआला की हिफाजत फरमाएगा। इब्न इसहाक का बयान है, रात आई, मक्का के जवानों ने तलवार से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर घर घेर लिया और आप घर के अंदर थे। इब्ने इसहाक का बयान है कि जब रात ज्यादा गुजर गई तो प्रोग्राम के मुताबिक कुफार घात लगाकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर बैठ गए कि जब आप सो जाएं तो सब एक बेग आपको टूट पड़े, आपको कत्ल कर दे। ये लोग जाग जाग कर
रात गुजार रहे थे और वक्त मुकर्रर के मुंतजर थे, लेकिन अल्लाह ताला अपने काम पर गालिब है, उसी के हाथों में जमीन व आसमान की बादशाह। दरख्त का एक पत्ता भी अल्लाह की इजाजत के बगैर हिल नहीं सकता, अल्लाह न चाहे कोई माई का लाल बाल बेगा नहीं कर सकता, अल्लाह जिसे बचाना चाहे उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, जिसे पकड़ना चाहे उसे कोई बचा नहीं सकता। बहरहाल इस नाजुक तरीन लम्हे में अल्लाह के रसूल सल्लम हजरत अली को पलान के मुताबिक अपने बिस्तर पर लेटाकर अपनी चादर ओढ़ाकर बाहर तशरीफ लाए और तलवारों के बीच मुशरकिन नौजवानों की सफाई चीरते हुए, उनके सरों पर मिट्टी डालते हुए, सूरह यासीन की ये आयत तिलावत करते हुए उनके बीच से निकल गए। वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दा फअग्शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। हमने उनके आगे रुकावट खड़ी कर दी, उनके पीछे रुकावट खड़ी कर दी, बस हमने उन्हें ढांक लिया, वो नहीं देख रहे। अल्लाह ने उनकी निगाहें पकड़ ली, किसी ने आपको नहीं देखा और आप उन्हीं के बीच से निकल गए। नजर आती थी चारों समत तलवारें ही तलवारें, अंधेरे में चमक उठती थी बिजली की तरह धारें, वो दर्राता हुआ वहदत कदम भरता हुआ निकला, तिलावत सूरह यासीन की करता हुआ निकला। दोबारा प्लान के मुताबिक आप अबू बकर के घर आए रात, फिर वहां से हिजरत की शुरुआत होती है। एक लंबी गुफ्तगु है जो आप जानते हैं, कैसे मुखालिफ सिर्फ आपने चलना शुरू किया। तीन रातें जुमा शनिचर इतवार की रातें, दोनों रातें आपने गारे सौर में गुजारी। उधर मक्का में ऐलान हो गया कि जो कोई मोहम्मद सरसम को और अबू बकर को गिरफ्तार कर लाएगा उसे 100-100 ऊंट इनामात में दिए जाएंगे। लोग इनाम के लालच में चारों तरफ दौड़ पड़े। तीन दिन की मुसलसल भाग दौड़ के बाद कुरैश के जज्बात सर्द पड़ गए, तो दोनों हजरात ने अबू बकर और जनाब मोहम्मद रसूल ने अब वहां से गारे सौर से मदीना की तरफ निकलने का इरादा किया। इस प्लानिंग में हिजरत की जो प्लानिंग थी बहुत जबरदस्त आपने प्लानिंग की थी, इसमें बड़े कैरेक्टर और बड़े किरदार जो थे एक अबू बकर सिद्दीक भी थे, हजरत अली थे इसमें, हजरत असमा बिनत अबी बकर थी, हजरत अब्दुल्लाह बिन अबू बकर थे, आमिर इब्ने फुहैरा था, अब्दुल्लाह इब्ने उरैकत और दो सवारियां ये प्लानिंग में थे। सुराका का वाकया भी इस रास्ते में पेश आया, जिसे आपने किसरा का कंगन पहनने की बशारत दी। फिर रास्ते में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरैदा असलमी मिले, जो अपने कबीले के सरदार थे, वो भी इनाम के लालच में निकले थे। जब नबी पाक से सामना हुआ तो अपना दिल दे बैठे और अपने कौम के 70 आदमियों समेत उसी हिजरत के सफर में बुरैदा से मुसलमान हो गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, वो इज यमकुरु बिकल लदीना कफरु लियुसबितूका औ यक्तुलूका औ युखरिजूका व यमकुरूना व यमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। और मौका याद करो जब कुफार तुम्हारे खिलाफ साजिशें कर रहे थे कि तुम्हें कैद कर दें या कत्ल कर दें या बाहर निकाल दें, और लोग दांव चल रहे थे, अल्लाह भी अपना दांव चल रहा था और अल्लाह सबसे बेहतर दांव वाला है। इल्ला तंसुरुहु फकद नसरहुल्लाहु इज़ अखरजहुल्लज़ीन कफरु थानिय इथ्नैन इज़ हुमा फिल ग़ार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाहा मअना। ये आयतें हिजरत से मुताल्लिक। कुबा में दो शंबा के दिन यानी सोमवार को आठ रबीउल अव्वल सन 1 हिजरी को आप पहुंचे। कुछ दिन कुबा में रह करके आप जुमा के दिन मदीना पहुंचे। मदीना में आपका इस्तकबाल कैसे हुआ, वो एक तारीखी दिन था। फिर जब धीरे धीरे मक्का और मुख्तलिफ जगहों से मुसलमान हिजरत करके मदीना पहुंच गए, तो आपने मदीना के अंसार और मुख्तलिफ जगहों से आए हुए महाजरीन में भाईचारा करवाया। एक महाजर का हाथ पकड़ा और एक अंसारी का हाथ पकड़ा, कहा तुम दोनों भाई हो, इनको घर दो, रहने सहने का इंतजाम करो। हिजरत के इस अजीब वाकये में हमारे लिए क्या सबक है, ये बड़ी बात है मेरे भाइयों।
हिजरत का जो पूरा वाक्या पेश आया, इसके जो असबाक है मैं आपके सामने दिखकर। पहला सबक ये है कि ईसार और कुर्बानी कौमों की कामयाबी का पहला जीना है, ये हिजरत का वाक्या होता है। मुसलमानों ने अपना सब कुछ कुर्बान करके, सिर्फ अपना दीन बचा करके मदीना की तरफ हिजरत की थी। अल्लाह ताला सूरह तौबा में इरशाद फरमाता है, कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इख्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौन कसादहा व मसाकिनु तरज़ौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू हत्ता यातियल्लाहु बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फासिकीन। आप कह दीजिए, अगर तुम्हारे बाप दादा, तुम्हारे बेटे पेते पोते, तुम्हारे भाई बंद, तुम्हारी बीवियां या तुम्हारे शौहर, तुम्हारे खानदान वाले, वो माल जो तुमने कमाया है, वो तिजारत जिसके घाटे में पड़ने का तुम्हें अंदेशा है, वो मकानात और मसाकिन जिन्हें तुम पसंद करते हो, अगर ये सारी चीजें तुम्हें ज्यादा महबूब है अल्लाह से, अल्लाह के रसूल से, उसकी राह में जिहाद से, तो इंतजार करो यहां तक कि अल्लाह का फैसला आ जाए। और अल्लाह फासिकों को पसंद नहीं करता। हिजरत के वक्त कई मुसलमानों का सब कुछ छीन लिया गया, हजरत सुहेब रूमी का सब कुछ छीन लिया गया, अबू सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी को छीन लिया गया, बच्चे को छीन लिया गया, अब्दुल्ला अल बजादैन के बदन से कपड़े उतार लिए गए, आपको नंगा कर दिया गया, आपकी माँ ने एक चादर फाड़ करके एक ऊपर पहनाया एक नीचे लपेट दिया। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों का हाल यह था कि मोहम्मद की मोहब्बत में हजारों जुल्म से नजर उनकी खुदा पर थी, जुबान से कुछ न कहते थे। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में इतना सताए जाने के बावजूद जब आप मक्का से निकले हैं हिजरत के वक्त, तो आपको बड़ा गम था मक्का छोड़ना, इतना आसान नहीं था। जहां भी पैदा हुआ, जहां पला बड़ा हो, जहां उसका बचपन गुजरा हो, जहां उसकी जवानी गुजरी हो, उसकी गलियां, वो चौराहे, वो घर, वो द्वार, वो जगह, इंसान आसानी से नहीं छोड़ सकता। उसका अपना वतन होता है, उसे जब निकाला जाता है बड़ी तकलीफ होती है, बहुत गम था। आपने फरमाया वल्लाहि इन्नका ला खैरु अर्दिल्लाह, ए मक्का तू मेरे नजदीक अल्लाह की जमीनों में सबसे ज्यादा महबूब है, सबसे बेहतरीन जमीन है। अहब्बु अर्दिल्लाह इलल्लाह वलौला अन्नी उखदिस्तु मिनका मा खरजतु, रवाह तिर्मिज़ी। अगर लोग मुझे निकालते नहीं तो मैं नहीं निकलता। नबी ने खाने काबा को देखा और फरमाया कि ऐ प्यारे हरम, मेरी तेरी फुरकत का वक्त आया, तेरे फर्जंद अब मुझको यहाँ रहने नहीं देते, तेरी पाकीज़गी का आवाज तक कहने नहीं देते। पता नहीं यार उमर साहब, वो मुझे पता नहीं है, मैं नहीं जानता हूँ। काश कभी आपसे वीडियो कॉल पर बात हो तो आप बताइएगा, मैं नहीं समझ पा रहा हूँ इसमें, अब उल्टा दिखाई दे रहा है, क्या करूं, इससे ज्यादा मुझे इल्म नहीं है। ये मैं दाएं हाथ से चाय पी रहा हूं, मैंने बताया था, बायां दिख रहा होगा, खैर गले में हमारी तकलीफ रहती है, गर्म पानी पी रहा हूं। खैर, दूसरा सबक हिजरत का ये है कि अपने मकसद को पाने के लिए कोशिश करते रहे, कभी मायूस ना हो, हर मुश्किल का हल होता है आज नहीं तो कल। मुसाफिर अगर अपनी हिम्मत ना हारे, कदम चूम लेती है खुद बढ़ के मंजिल। आप अंदाजा करें मक्का की जिंदगी में दावत तबलीग की मुश्किलात आपके सामने आई, लोगों ने आपकी बात सुनने से इनकार कर दिया, घरों के दरवाजे बंद कर लिए, मगर आप मायूस नहीं हुए। सख्त धूप में पथरीले रास्तों पर 110 किलोमीटर पैदल चल करके आप ताइफ गए, शायद ये लोग अल्लाह का दीन कबूल कर ले, मगर वहां भी तालियां, गालियां और पत्थरों की बौछार हुई। फिर जालंधरी ने लिखा कि वो अब्रे लुत्फ जिसके साए को गुलशन तरसते थे, फिर जालंधरी के शायद ने किसी और कहा कि वो अब्रे लुत्फ जिसके साए को गुलशन तरसते थे,
यहाँ ताइफ में उसके जिस्म पर पत्थर बरसते थे, वो बाजू जो गरीबों का सहारा देते रहते थे पया पे आने वाले पत्थरों की चोट सहते थे, वो सीना जिसके अंदर नूर हक मस्तूर रहता था वही अब शक हुआ जाता था, उससे खून बहता था, बशर की ऐब पोशी के लिए जिसको उतारा था बशर की चीरा दस्ती से वो दामन पारा पारा था। हुजूर इस जोर से जब चूर होकर बैठ जाते थे, शकी आते थे, बाजू थान कर ऊपर उठाते थे और फिर आपको मारते थे। बहरहाल ये आपने फिर भी हिम्मत रही नारे, फिर मौसम हज में आपने मुख्तलिफ कबाइल के खेमों में जाकर के अपने आप को पेश किया और कहा अला रजुल यहमिलुनी इला कौमी फइन्न कुरैशन कद मनऊनी अन उबल्लिग कलाम रब्बी, तुमने कहा कोई है जो मुझे सहारा दे मेरी तरफ से दिफा करे, कुरैश अल्लाह का कलाम पहुंचाने से मुझे मना कर रहे हैं। 15 कबाइल ने इनकार कर दिया लेकिन आखिरकार अंसार मदीना आपको मिल गए उसी हज के मौसम। हिजरत का तीसरा सबक ये है कि अपना साथी आप अच्छा चुने, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक को चुना, वैसे तो आपके सारे सहाबा आप पर जान छिड़कते थे लेकिन अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बात ही कुछ और थी। परवाने को चिराग है, बुलबुल को फूल, बस सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल बस। फिर कैसे अबू बकर सिद्दीक ने इस्लाम का और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया ये आप बखूबी जानते हैं। हर फजल व कमाल में अबू बकर सिद्दीक सबसे आगे थे। चौथा सबक हिजरत का ये है कि किसी मकसद को पाने के लिए अच्छी प्लानिंग होनी चाहिए, सिर्फ अल्लाह पर तवक्कुल करके नहीं बैठना है, जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत में प्लानिंग की, जैसे हमने आपको बताया किस तरह से आपने पूरी तरतीब बना रखी थी अल्लाह अकबर, तो अपनी जिंदगी में प्लानिंग करनी चाहिए। पांचवा सबक हिजरत का यह है कि अपने मौकफ पर और अपने उसूल पर साबित कदम रहना चाहिए, हालात जैसे भी आए ना कोई खौफ हो ना कोई लालच हो। आपसे कहा गया कि एक साल आप हमारे माबूदों की इबादत कर लें, दूसरे साल हम आपके खुदा की इबादत कर लें। आपसे कहा गया कि दौलत इमारत खूबसूरत औरत और आप बीमार हो तो हम बेहतरीन डॉक्टर पेश कर दें। अबू तालिब के पास जाकर के लोगों ने कहा कि मोहम्मद से कह दो कि तबलीग से बाज आ जाए वरना हम उसे कत्ल कर देंगे, आपको हम दूसरा जवान दे देते हैं। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या अम्मी वल्लाहि लव वज़ु शम्स फी यमीनी वल क़मर फी यसारी अला अन अतरक हाज़ल अम्र हत्ता युज़िल्लाहु औ अहलक फी मा तरबतु सुम्मा इस्तअबरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फबका सुम्मा क़ामा फलम्मा वल्ला नादाहु अबू तालिब फ़क़ाला अक़बिल या इब्न अखी فاقبل عليه الرسول صلى الله عليه وسلم قال فاذهب يا ابن اخي فقل ما احببت والله لا اسلمك لشيء ابدا। سيره ابن هشام في جالندري نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کو منظوم کیا اور فرمایا کہ میرے ہاتھوں میں سورج چاند بھی لا کر اگر رکھ دیں، میرے قدموں تلے روئے زمین کا مال و در رکھ دیں، مگر اس کام سے میں باز ہرگز آ نہیں سکتا، یہ بت جھوٹے ہیں، میں جھوٹوں کو سچا کہہ نہیں سکتا۔ हिजरत का छठा सबक यह है कि अपने हर काम की तरतीब और तदबीर के बाद आप अल्लाह पर तवक्कुल करें कि अल्लाह ताला बंदे को बेसहारा नहीं छोड़ेगा। हिजरत का पूरा सफर इस बात पर शाहिद है कि तलवारों के साए में कैसे निकले, 3 दिन तक वहीं मक्का में कैसे छुपे रहे, किसी को कानो कान खबर न हुई, सुराका बिन मालिक ने आपको कैसे पा लिया, अल्लाह ताला ने मामला कैसे पलट दिया, बरेदा असलमी आपसे कैसे मिले और 70 आदमी उस समय कैसे मुसलमान हो गए, हो गया उसका जमाना जो हुआ अल्लाह। हिजरत का सातवां सबक यह है कि दीन और ईमान का रिश्ता खूनी रिश्ते से कहीं बढ़कर के है, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार और मुहाजिरीन का भाईचारा करवाया था। ये 2 गुफ्तगु हमने आपके सामने पेश की। हमारे इस गुफ्तगु का तीसरी बात यह है कि मुहर्रमुल हराम और आशूरा से मुताल्लिक अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, इन्ना इद्दत अश्शुहूर इंदल्लाह 12 शहरा फी किताबिल्लाह
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. سورة توبة آیت نمبر 36. بے شک مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک 12 کی ہے، اسی دن سے جب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، ان میں سے چار حرمت و ادب کے مہینے میں ہیں، وہ کون ہے؟ ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب، یہی درست دین ہے، تم ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم وافضل الصلاۃ بعد الفریضہ صلاۃ اللیل. رمضان کے مہینے کے بعد سب سے افضل روزہ محرم الحرام کا روزہ ہے، اور فرض نمازوں کے بعد سب سے افضل نماز قیام اللیل یعنی تہجد کی نماز ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو محرم کو اللہ کا مہینہ کہا، یہ اس کا مطلب نہیں ہے کہ اور مہینے اللہ کے نہیں، بلکہ یہ اس مہینے کے شرف اور فضیلت کی دلیل ہے. یوم عاشورہ کے روزے کی کیا فضیلت ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عاشورہ کے روزہ کے بارے میں کہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ، رواہ مسلم. اللہ سے میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ دسویں محرم کے ایک دن کے روزے کے بدلے پچھلے ایک سال کے گناہوں کو معاف کر دے گا. اللہ، پہلے یہ روزہ فرض تھا، بعد میں جب رمضان کا روزہ فرض ہوا تو اس کو نفلی قرار دیا گیا. پہلے آپ صرف 10 کو روزہ رکھتے تھے، لیکن بعد میں آپ نے حکم دیا کہ 10 کے ساتھ 9 کو بھی ملایا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری عمر میں عزم کیا تھا کہ صرف 10 محرم کو روزہ نہ رکھیں گے، بلکہ یہود کی مخالفت میں ایک دن اس کے ساتھ اور ملائیں گے. اور آپ نے کہا تھا کہ فَإِذَا كَانَ الْعَامُ الْمُقْبِلِ انشاءاللہ سُمْنَا الْيَوْمَ التَّاسِعِ، انشاءاللہ اگلے سال اگر ہم رہے تو 9 کا بھی روزہ رکھیں. یہ ہے محرم اور عاشورہ کی حیثیت شریعت کی روشنی. لیکن ہم لوگوں نے محرم کو جلوس کا، جھنڈے کا، تعزیہ کا، رونے کا، دھونے کا، ایک فریق کو گالی دینے کا، ایک فریق کے ساتھ غلو کرنے کا موسم بنا لیا، اور اللہ کے دین میں بدعات ایجاد کر لیں جن سے ہمیں بچنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جو ہمارے دین میں کوئی ایسا کام کرے جو اس میں سے نہیں ہے تو وہ مردود ہے. ظاہر بات ہے اللہ کا دین مکمل ہو چکا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، اور حضرت حسین کی شہادت کب ہوتی ہے؟ محرم کی فضیلت کو حضرت حسین سے ملا کر ختم کرنا اور پورے محرم کو حضرت حسین کے ساتھ شامل کر کے شور شرابہ کرنا، میرے بھائی یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. میری گفتگو کا چوتھا حصہ ہے شہادت حسین اور بدعات مروجہ. بھائی اور دوستو، آپ نے محرم اور حرام کی فضیلت قرآن و سنت کی روشنی میں سماعت کر لی. آپ کو بخوبی یہ بات معلوم ہوگی کہ دسویں محرم کو شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاں 9 اور 10 رکھیں، اور حدیث میں جو الفاظ ہیں 9-10 کے ہیں 9 کے ہیں، لیکن اگر کوئی 9 کے علاوہ مخالفت میں 10 کے ساتھ 11 رکھے تو ٹھیک ہے. اس لیے علماء نے کہا کہ 9 یا 10 یا 10 اور 11، لیکن حدیث کے جو الفاظ ہیں وہ 9 کے ہیں. بہرحال اس دن کا، اچھا، لوگ 10ویں محرم کو حضرت حسین کی شہادت کا جو واقعہ پیش آیا اس کا اس دن کی فضیلت سے کوئی تعلق نہیں، حضرت حسین کی شہادت سے محرم کی فضیلت کا کوئی تعلق نہیں، کیونکہ یہ اللہ کا دین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتے ہوتے مکمل ہو چکا، اور حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ سن 61 ہجری میں پیش آیا، اور اللہ کا دین سن 11 ہجری میں مکمل ہو گیا، اور حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ سن 61 ہجری میں پیش آیا. آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 50 سال کے بعد حضرت حسین کا واقعہ پیش آتا ہے، تو ظاہر بات ہے اس کا اس محرم کے فضل سے کیا تعلق ہے؟ یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے اور دین کے مکمل ہو جانے کے 50 سال کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں ان کی شہادت ہوئی. تو محرم کی فضیلت سے اور اس سے اس واقعے کا کوئی تعلق نہیں، وہ ایک الگ واقعہ ہے. آئیے اب آپ کے سامنے تھوڑی سی تاریخی بات کرتا ہوں. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اللہ کا دین ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مکمل ہو گیا، اور عرفات کے میدان میں قرآن کی آیت اتری
اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. حج سے فارغ ہونے کے 3 ماہ بعد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو. اب جو بھی واقعہ پیش آئے گا وہ محض واقعہ ہوگا, دین سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوگا. یا آپ نے اس کی پیشن گوئی پہلے کر دی. اب دیکھتے ہیں ہم تاریخی بات. سوموار کے دن 12 ربیع الاول سن 11 ہجری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتی ہے 63 سال کی عمر میں. 53 سال نبوت کی زندگی گزار کر کے 63 سال کی عمر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتی ہے. اور آپ کی نبوت کی عمر کتنی ہے؟ 23 سال. آپ کی وفات کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوتے ہیں ربیع الاول سن 11 ہجری میں. ربیع الاول سن 11 ہجری میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتی ہے تب ابوبکر خلیفہ ہوتے ہیں. اور ابوبکر کی وفات کب ہوتی ہے؟ 22 جمادی الآخر سن 13 ہجری. تقریباً 2 سال 2.5 مہینہ, تقریباً 2 سال 2.5 مہینہ ابوبکر خلیفہ رہے. پھر اس کے بعد عمر بن خطاب خلیفہ ہوتے ہیں 22 جمادی الآخر سن 13 ہجری. عمر بن خطاب کی شہادت ہوتی ہے 26 ذی القعدہ سن 23 ہجری. تقریباً 10 سال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ رہے. اس کے بعد حضرت عثمان بن عفان خلیفہ ہوتے ہیں شہادت عمر کے بعد ذی قعدہ یا ذی الحجہ سن 23 ہجری. اور پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوتی ہے 18 ذی الحجہ سن 35 ہجری. حضرت عثمان غنی تقریباً 12 سال مسلمانوں کے خلیفہ ہیں. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان کی شہادت کے بعد سن 35 ہجری میں خلیفہ ہوتے ہیں. اور 25 رمضان سن 40 ہجری میں حضرت علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوتی ہے. تقریباً 5.25 سال حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ رہے. آپ کے بعد حسن ابن علی خلیفہ ہوتے ہیں سن 40 ہجری کے آخر میں حضرت علی کی شہادت کے بعد. پھر ربیع الاول سن 41 ہجری میں وہ اپنی خلافت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کر کے خلافت اسلامیہ, جب تک اختلاف چل رہا تھا حضرت علی کا اور معاویہ سے, وہ سارا کا سارا معاملہ حضرت معاویہ کے حوالے کر دیتے اور خلافت سے دستبردار ہو جاتے. اس سال کو عام الجماعہ کہا جاتا ہے. اور اس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری کی مروی وہ پیشین گوئی پوری ہوئی. آپ نے فرمایا تھا حضرت حسن کے بارے میں ان ابنی ھذا سید ولعل اللہ ان یصلح به بین فئتین عظیمتین من المسلمین, میرا یہ بیٹا نواسا سردار ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے مسلمانوں کی 2 بڑی جماعتوں میں صلح کرا دے. اور صلح کر لیا حضرت حسن. اور سن 49 ہجری کے آخر میں یا 50 ہجری ربیع الاول میں حضرت حسن کی جو حضرت حسین کے بڑے بھائی ہیں آپ کی وفات ہو گئی. تقریباً 6 ماہ آپ خلیفہ رہے اور آپ پر 30 سال جو اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ 30 سال تک خلافت علی منہاج النبوہ ہوگی, تو آپ پر خلافت علی منہاج النبوہ کا دور ختم ہو گیا اور 30 سال کی مدت پوری ہو گئی. اب سنیں اوپر. اچھا جی, جب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت حضرت معاویہ کے حوالے کر دی, اس سے پہلے سے حضرت معاویہ 20 سال پہلے سے گورنر رہتے چلے آ رہے تھے شام کے, ابوبکر کے دور میں, عمر کے دور میں, عثمان کے دور میں, حضرت علی کے دور میں 20 سال وہ. اور خلافت جب حضرت حسن نے امیر معاویہ کے حوالے کر دی اس کے بعد سے پھر 20 سال تک حضرت امیر معاویہ مسلمانوں کے خلیفہ رہے. اور سن 60 ہجری میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی وفات ہوتی. اس کے بعد حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول ہیں, کاتب وحی ہیں, ابو سفیان کے بیٹے ہیں, ام حبیبہ کے بھائی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے ہیں, ان کے بیٹے یزید ہیں.
माविया रज़ी अल्लाह तआला की वफ़ात के बाद यजीद इब्ने माविया खलीफा हुई, रजब सन 60 हिजरी में अमीर माविया की वफ़ात के बाद, और यजीद की वफ़ात होती है सन 64 हिजरी में। तकरीबन 4 साल हुकूमत की यजीद ने, और यजीद जो है हजरत अमीर माविया के दौर में सन 51 हिजरी में, 52 हिजरी में और 53 हिजरी में अमीर हज बनाकर के उनको भेजा गया था मक्का। और कुस्तुनतनिया पर जो हमला हुआ था उस हमले में भी ये शामिल थे, जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लश्कर कुस्तुनतनिया पर हमला करेगा वो सारे के सारे बख्शे बख्शे। मैं कहना यह चाहता हूँ अगर यजीद के पास कुछ गलतियां भी हों तो भी अल्लाह तआला की तरफ से उसके लिए मुआफ़ी है इंशाअल्लाह, उसके फजाइल के बेस पर। बहरहाल हुसैन रजी अल्लाह तआला नो और यजीद में वजह इख्तलाफ, हसन हसन ने जब मुआविया से सुलह कर ली अल्लाह के सदन की पेशीन गोई के मुताबिक, मगर हजरत हुसैन राजी नहीं थे, वो बहादुर थे, वो कहते थे कि हसन की मौजूदगी में मुआविया इस लायक नहीं, लेकिन हसन ने उनको मुतरंपे किया और इस दौरान हजरत मुआविया हजरत हसन की और हुसैन की कदरदानी करते रहे। मुआविया ने बड़े बड़े सहाबा के राय के पेश नजर अपने बाद अपने बेटे यजीद को वलीहद बना दिया, क्योंकि इख्तलाफात बहुत खतरनाक थे, अगर ऐसे ही छोड़ देते तो पूरी उम्मत लड़ मरती, अक्सरियत हजरत मुआविया के साथ थी। साहबा ने बादशाह ने इतराज किया कि आप ना बनाए अपने बेटे को, ये तरीका कैसरियत का है, ये किसी ने नहीं कहा कि यजीद इस लायक नहीं है, वो शराबी है, वो बेनमाजी है, ये सब झूठ। मुआविया की वफात के बाद जब यजीद खलीफा हुए तो अब्दुल्ला बिन जुबैर और हसन हसन हुसैन वगैरह ने बैत की तजदीद नहीं की, ये लोग मक्का चले गए। बात साफ है यजीद और हुसैन में कोई मुआवजा नहीं, हुसैन अल्लाह के रसूल के नवासे और साहबी सैयद शबाब अहले जन्नत जानना, यजीद ज्यादा से ज्यादा ताबई, लेकिन हुसैन कहाँ और यजीद कहाँ। बेशक जो मुकाम हजरत हुसैन जरूरत को हासिल है न यजीद को हासिल है ना हजरत मुआविया, लेकिन जो बात पेश आई वो बयान करनी चाहिए। हजरत हुसैन जब मक्का चले गए फिर कैसे कूफा और शी ये देखना। यजीद जब खलीफा हो गए तो उनके खिलाफत में यही राफिदी और शिया अड़चन पैदा कर रहे थे, जिन्होंने हजरत उस्मान को कत्ल करवाया, जिन्होंने हजरत अली का साथ छोड़ा, जिन्होंने हजरत हसन को जहर दिया, वही साजिश कर रहे थे इस्लाम को बर्बाद करने के लिए, झूठी मोहब्बत जता करके हजरत हुसैन से। हुसैन कूफा के वाले जब मक्का चले गए, हालांकि मुस्लिम बिन अकील ने कूफा वालों ने दरअसल हजरत हुसैन को खत लिखा कि हम यजीद को खलीफा नहीं मानते, आप आइए, हम आपको खलीफा बनाना चाहते, लेकिन जब हजरत हुसैन ने तहकीक हाल के लिए मुस्लिम बिन अकील को भेजा तो पहले तो 4,000 या 12,000 या 40,000 लोग बैत कर लिए, लेकिन जब यजीद ने नुमान बिन बशीर को हटा करके उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को कूफे का गवर्नर मुकर्रर किया तो उसकी सख्ती के बाद और उसने कुछ पैसों की भी लालच दी, ये सारे के सारे लोग पीछा छोड़ दिए, गद्दारी किए मुस्लिम अकील के साथ और मुस्लिम अकील को कत्ल भी कर दिया गया। मुस्लिम अकील ने हजरत हुसैन को खत भी लिखा कि आप ना आइए, इन लोगों ने मेरे साथ धोखा किया, आपके बाप के साथ धोखा किया, ये आपको भी कत्ल कर देंगे। लेकिन मुस्लिम अकील के जो रिश्तेदार थे उन्होंने कहा नहीं, आप जाए ना जाए हम जाएंगे, फिर हजरत हुसैन ने कहा कि हम आपका साथ नहीं छोड़ सकते। कूफा वालों ने इतनी बड़ी गद्दारी क्यों की मुस्लिम अकील के साथ हजरत हुसैन के साथ, मेरे भाइयों दरअसल ये माल हासिल करना चाहते थे। दूसरी बात, अब्दुल्ला बिन सबा जो इस्लाम को तबाह करने के लिए यहूदी से मुसलमान हुआ था यमन वाला, जिसने हजरत उस्मान को कत्ल करवाया था, ये यही साजिश थी पूरी इस्लाम को बर्बाद करने के लिए और मुसलमानों को लड़ाने के लिए, इसी जहनीत के लोग अहले बैत को बदनाम करने के लिए और मुसलमानों को फूट डालने की कोशिश कर रहे थे। वाकदी शिया राफिजी के बयान के मुताबिक एक दिन में 12,000 लोगों के जरिए मुस्लिम बिन अकील के हाथों पर बैत हुई थी, दूसरे दिन 18,000, लेकिन जब यजीद की तरफ से सख्ती हुई तो मुस्लिम बिन अकील के साथ सिर्फ 4,000 रह गए, और उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने पैसे देकर सबको खामोश किया। जब और सख्ती हुई तो 4,000 जो मुस्लिम अकील के साथ थे
अब मगरिब की नमाज के वक्त मुस्लिम मुलाकिन अकेले रहे, सब साथ छोड़ दिए। इसलिए शिया नहीं है, ये राफिजी है। राफिजी हज़रत हुसैन भी ये बात कह चुके हैं कि ये कूफी हमारे जरिए माल और दुनिया हासिल करना चाहते हैं, हमारे जरिए लोगों का खून बहाना चाहते हैं। माविया के दौर में यजीद की वली अहदी के वक्त अहले कूफा हुसैन को भड़काते रहे। बहरहाल कूफा जाते हुए रास्ते में कूफा के चार आदमी छुप करके हज़रत हुसैन से मिले। मुजम्मल आमिरी ने हुसैन को रास्ते में बताया कि कूफा के लोगों ने इब्ने ज़ियाद से बड़ी बड़ी रिश्वत ले ली है और आपकी मुखालफत की कमर कस ली है, आप मत जाइए। अल्लामा इब्ने कसीर ने अलविदा और नहाय में बात लिखी। ज़ैनुल आबिदीन जो हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला के बेटे हैं, जो बीमार थे, वो अकेले बचे इस जंग में। उनका बयान है, हज़रत हुसैन से उनके बेटे ज़ैनुल आबिदीन का बयान है कि कूफी ने जंग खत्म होने के बाद मुझे पनाह दी। सुबह शाम मेरे पास मेरी हमदर्दी में आकर रोता था। आखिर में उसने खुद मुझे बांध करके उबैदुल्लाह ने ज़ियाद के हवाले किया और मेरे सामने उसने 300 दिरहम वसूल किया उबैदुल्लाह ने ज़ियाद। कूफा वाले और उसके सरकर्दा बार बार हज़रत हुसैन को खत लिखते थे कि मैं आपको खलीफा बनाने को तैयार है। जब हुसैन कर्बला पहुंचे तो हालात कुछ और थे। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला ने कहा कि मेरे बारे में जल्दी ना करो, अल्लाह की कसम में तुम्हारे पास उस वक्त आया हूँ जब तुम्हारे सरकर्दा लोगों ने खतूत लिखे। इस बिना पर ये बात वाज़े होती है कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला का मकसद बगावत हरगिज़ नहीं था, वरना वो मैदान में ये बात नहीं कहते हज़रत हुसैन कि या तो मुझे यहाँ से वापस जाने दो, या मुझे किसी सरहद की तरफ जाने दो, या मुझे यजीद से मिल ले। 8 ज़िलहिज्जा को हज़रत हुसैन कूफा से निकले, बताएं हज के एक दिन पहले। बड़े बड़े सहाबा ने मना किया, अब्दुल्ला बिन जुबैर ने मना किया, अबू सईद खुदरी ने मना किया, अब्दुल्ला बिन उमर ने समझाया कि अहले कूफा की बातों का कोई एतबार नहीं, अगर आप नहीं मानते तो कूफा वालों से कहो कि यजीद के गवर्नर को बाहर करें, बैतुल माल पर कब्जा करें, तब आप जाइए वहां। मगर हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला नहीं माने। अब्दुल्ला बिन अब्बास ने कहा कि आप अपने बच्चों को लेकर ना जाओ, अकेले जाओ, मुझे डर है कि जैसे हज़रत उस्मान को उन लोगों ने उनके अहलोयाल के सामने कत्ल किया, आपके साथ भी ऐसा होगा। यही वजह है कि जब जंग चालू हुई और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला ने बच्चों के रोने की आवाज सुनी तो कहा कि अब्दुल्ला बिन अब्बास ने सच कहा। ये जान ले कि हज़रत हुसैन से जब लड़ाई हुई है तो वहां यजीद के लश्कर का यानी शाम वालों में से कोई नहीं था, ये सारे के सारे लोग कूफी थे। अल कूफी ला यूफी, कूफी कभी वफादारी नहीं करता। मेरे भाइयों, कहना यह चाहता हूं कि हादसे करबला, हज़रत हुसैन की शहादत का वाकया 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी में पेश आया। आप अंदाजा करें कि कहां दीन इस्लाम मुकम्मल हो गया रबीउल अव्वल सन 11 हिजरी में, और कहां उसके 50 साल के बाद हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला की शहादत का वाकया पेश आया। अब आप बताएं मुहर्रम की फजीलत से हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला की शहादत का क्या ताल्लुक है। लिहाजा मेरे भाई और दोस्तों, दीन को समझो, जुल्म ना करो, किसी की पक्षपात करते हुए किसी को गाली ना दो, अदल के साथ मामला करो, बात जो इख्तलाफात हैं उसे अल्लाह के हवाले करो और अपने दीन ईमान को बचाओ। दीन में रद्द बदल ना करो, बिदआत का ईजाद ना करो, अपने अमाल को अकारत ना करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल वला तुबतिलू अमालकुम। ईमान वालों, अल्लाह के इताअत करो, रसूल के इताअत करो और अपने अमाल को बातिल ना करो। अल्लाह तबारक व तआला हमें दीन की सही समझ अता फरमाए। जो दीन के तरफदार हैं उन्हें समझने की, जो दीन के दुश्मन हैं उन्हें भी अल्लाह ताला हमें समझने की तौफीक दे। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु, अल्लाह हमें हक को हक दिखा दे, उस पर अमल की तौफीक दे। वा अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा, और जो बातिल है वो बातिल हमें समझा दे और उससे बचने की तौफीक दे। आमीन। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।